وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم صدق الله العظيم. گزشتہ ہماری سورہ ابراہیم شروع ہوئی تھی. سورہ ابراہیم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے, کیونکہ یہ بھی مکی سورت ہے, اس کے جو مضامین ہے توحید اور رسالت, اس میں جو ہے نا رسالت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے. یہاں پہ شروع میں جو بات آئی تھی اس کا خلاصہ اللہ نے بتایا کہ بھائی ہم نے یہ قرآن کیوں نازل کیا. قرآن کے نازل کرنے کی وجہ اللہ بتاتے ہیں کہ لتخرج الناس من الظلمات الى النور, تاکہ آپ لوگوں کو اندھیریوں سے روشنی کی طرف لے جائیں. اور یہ اندھیریوں سے کون سی اندھیریاں مراد ہے؟ کفر کی اور شرک کی, ظلم کی, یہ اندھیریاں ہیں, اس سے آپ نور کی طرف لے جائیں, یعنی اسلام اور توحید کی روشنی کی طرف. اس کے بعد اللہ نے فرمایا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ, فرمایا کہ یہ سارے کام جو ہوں گے یہ اللہ کے حکم سے ہوں گے, اللہ کی مشیت سے ہوں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارادہ اور مشیت کے بغیر کوئی کام نہیں ہوگا. الٰہ صراط العزیز الحمید, اور اللہ نے فرمایا تھا کہ یہاں پہ کس راستے کی طرف, اس غالب اس ذات کے کہ جو عزیز اور حمید ہے. عزیز کے معنی آتے ہیں زبردست قوت والا, غلبے والا, ایسا کہ جس کو کوئی اپنے فیصلہ نافذ کرنے میں کوئی روک نہ سکے, یہ العزیز. اور الحمید جو ہے, حمید کے معنی آتے ہیں ستودہ صفات, جس کو آپ کہہ سکتے ہیں. ستودہ صفات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اپنے آپ میں قابل تعریف. ایک چیز ہوتی ہے کہ لوگ تعریف کریں اور آپ اس کو جو ہے نا لگے کہ بھائی ہاں سارے ہی لوگ تعریف کر رہے ہیں تو کوئی اچھا ہی ہوگا. جیسے ہم کہتے ہیں کہ بھائی آپ کو سمجھ میں آئے نا, بعض مرتبہ یوں کہتا آدمی کہ بھائی اچھا ہو سکتا ہے سبھی کہہ رہے ہیں تو ہو سکتا ہے ٹھیک ہی ہو. لیکن یہاں جو ہے فرمایا کہ الحمید کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ ذات ایسی ہے کہ وہ خود یعنی ہر طرح کی خوبیوں کو اپنے اندر سمیٹے ہوئے ہیں, کوئی تعریف کرے نہ کرے وہ ذات قابل تعریف ہے. اچھا, اللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض, وہی اللہ کہ اس کی ملک ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے. وویل للکافرین من عذاب شدید, اور بڑی خرابی ہے اور عذاب شدید ہے کافروں کے لیے. اور یہ کافر کیا کرتے ہیں؟ الذین یستحبون الحیاۃ الدنیا علی الآخرۃ, اللہ فرماتے ہیں کہ جو دنیا کی زندگی کو آخرت پر ترجیح دیتے ہیں. ان کی ایک صفت یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کی کہ یہ کافر کیا کرتے ہیں, کس کے لیے اللہ نے عذاب شدید تیار کیا ہوا ہے, جو دنیا کی زندگی کو جو ہے آخرت پر ترجیح دیتے ہیں, یعنی دنیا ہی ان کا مطمئن نظر ہوتا ہے اور ہر چیز دنیا ہوتی ہے. اور دوسری چیز اللہ نے بیان فرمائی وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ, اور اللہ کی راہ سے لوگوں کو روکتے ہیں. یہ اللہ کی راہ سے لوگوں کو روکتے ہیں کا مطلب کیا ہے کہ بھئی طرح طرح کے ان کے اندر رکھنے ڈالنا, ان کو فزیکلی روکنا, اور لوگوں کے دلوں میں شکوک و شبہات پیدا کرنا, یہ ساری چیزیں اس کے اندر داخل ہیں. اور آپ یہ مکی زندگی کو اٹھا کے دیکھیں تو یہ ساری چیزیں مل جاتی ہیں, کیونکہ وہ آتے تھے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کے ساتھ جو ہے نا باتیں ہوتی تھیں تو کوشش کرتے تھے کہ بھئی فزیکلی ان کو جو روکا جائے. جب نہیں ہوتا تھا تو پھر جو ہے نا کہتے کہ اچھا تم نے یوں کیا تو یہ کیسے, یوں کیا تو یوں کیسے, اللہ کون ہے, اللہ کی ذات کیا ہے, اللہ کا نسب نامہ بیان کرو, اللہ کا باپ کون ہے, اس طریقے سے جو ہے نا شبہات پیدا کرتے تھے. تو اللہ نے فرمایا کہ وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ, ان کی کئی شکلیں ہوتی تھیں اللہ کے راستے سے روکنے کی. وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا, اور اس میں کجی تلاش کرتے رہتے تھے. کجی تلاش کرتے رہنا یہ بھی ایک ان کی صفت بیان کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ بھائی اچھا دیکھتے ہیں, ایک تو ہم راستوں سے روکنا اور دوسرا کجی تلاش کرنا, یعنی مطلب یہ کہ اچھا ہم کو یہ چیز سمجھ میں نہیں آ رہی تو یہ جو کر رہے ہیں اس کے اندر کوئی ایسی چیز نکالو, ان کو یہ بتاؤ کہ بھائی یہ تم غلط کر رہے ہیں, یہ دیکھو یہ تم جو ہے نا ایسا ہے. تو فرمایا کہ یہ تیسری صفت اللہ نے یہاں بیان فرمائی, وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا أُولَٰئِكَ فِي ضَلَالٍ بَعِيدٍ, یہ لوگ بڑی دور کی گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں. اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بات بیان فرمائی تھی, وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ, اور ہم نے ہر رسول کو اس کی قوم کی طرف اسی کی زبان میں بھیجا کہ
कि वो उन लोगों पर अहकाम व तालीमात खोल कर बयान करे। यह आयत ऐसी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसको बहुत अजीब अंदाज में बयान फरमाया कि जैसे गुज़िश्ता इस पर तफसीली बात हुई थी कि हर रसूल को अल्लाह तबारक व तआला ने उसी कौम में भेजा है। इसकी बुनियादी वजह तो बताई गई थी लास्ट टाइम कि भाई अल्लाह तबारक व तआला ये चाहते हैं कि जो पैगाम भेजा जा रहा है वो पूरी तरह उन पर वाज़ेह हो जाए, उसमें किसी किस्म का खिफा बाकी ना रहे। और जब आप उसी कौम में से होंगे तो उनकी ज़ुबान, उनकी आदात, उनके अखलाक, उनके अतवार और वो क्या कहते हैं और क्या कह के क्या मुराद लेते हैं, ये सारी चीज़ें जो है ना उसको पता होती हैं। तो इस वजह से अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि भाई किसी को आगे चलकर जो है ना ये वो ना रहे, क्या बहाना ना बने। इसी वजह से जो है रिवायतों में आता है कि अब आजकल के हिसाब से आप क्या कह सकते हैं कि भाई हम कुरान तो नाज़िल ही नहीं हुआ, पंजाबी में क्या है, ऐसे ही है। तो यही चांस रहेगा लोगों, कोई बोले उर्दू वाले उर्दू में कहें भाई उर्दू में नाज़िल नहीं हुआ। तो बात असल ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने क्या किया कि जिस में, क्योंकि रसूल की दो हैसियतें हैं, एक रसूल की जो है दो हैसियतें हैं, एक तो ये होता है कि बराह रास्त डायरेक्ट जिस वक्त भेजा जा रहा है तो जिस कौम में उनको भेजा जा रहा है उस कौम को देखा जाता है कि यहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला ने नबी पाक अलैहिस्सलाम को अरबों में भेजा। जब अरबों में भेजा तो जाहिर है कि उनकी रियायत की जाएगी ताकि उनको पैगाम पूरी तरह समझ में आ जाए। तो एक डायरेक्ट हैसियत होगी। अब उसके बाद दूसरी हैसियत पूरे आलम की होगी, काफ़तल लिन्नास, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी दुनिया के लिए भेजा। तो जब वो दुनिया के लिए जो भेजा वो निज़ाम इस कौम से चलेगा, जिस कौम को पैगाम पहुँचाया गया उस कौम से सारे आलम में पैगाम पहुँचेगा। तो अब आप देखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने सहाबा किराम के ज़रिए से इस पैगाम को सारी दुनिया में पहुँचाया। तो अरबी के अंदर कुरान का नाजिल होना, इसकी कई हिकमतें, कई जो है ना इसकी फवाइद बयान किए गए, लेकिन यहाँ एक बुनियादी कायदा अल्लाह ने बयान फरमाया। किसी भी कौम में अल्लाह तबारक व तआला इसी तरह रसूल को उन्हीं में से भेजते हैं। कि ये बहुत फ़र्क पड़ता है कि कस्टम वगैरह क्या है लोगों के, इसको जानना और ये बहुत ज़रूरी होता है। बाद लोगों का ये एतराज़ होता है कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम वो वहाँ के नहीं थे जिस कौम की तरफ भेजे गए थे, लेकिन ये कि आप यानी वहाँ आबाद हो गए थे और लूत अलैहिस्सलाम तो बाबुल की तरफ, और क्योंकि ये इधर से रहने वाले थे फ़लस्तीन वगैरह के, लेकिन हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे, तो वहाँ जो है ना वहाँ पहुँच के जो है बहुत अरसा वहाँ रहने के बाद आपकी शादी वगैरह हो गई थी। तो इस तरह से जो है ना बाज़ उलमा ने जहाँ से ये बात बयान फरमाई, बिलिसानी कौमी ही का मतलब ये हुआ कि उस कौम की ज़बान का जानने वाला, उस कौम की ज़बान को जानने वाला। और एक है बिलिसानी कौमी का मतलब, एक लिसान होती है वाकई ज़बान होती है, और दूसरा कल्चर जो होता है वो भी एक ज़बान कहलाती है, कल्चर को समझना ये भी ज़बान है। आप अंदाज़ा लगाइए, इसीलिए जो है ना फुकाहा ये फरमाते हैं कि अगर जो कल्चर को ना समझे वो फ़कीह नहीं बन सकता। कल्चर को ना समझे क्या कस्टम है, कैसे जो है ना डीलिंग्स होती है लोगों की, अगर वो उसको ना समझ पाए तो फिर वो फ़कीह नहीं बन सकता। इसलिए इमाम मोहम्मद बिन हसन शैबानी रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़े इमाम गुजरे, इमाम हनीफ रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द हैं, वो बाज़ाब्ता मार्केट में जाते थे, बाज़ाब्ता मार्केट में जाते थे और वहाँ बैठते थे, और लोगों ने पूछा कि भाई आप इतना अहम काम करते हैं फिर ये दिन में आके यहाँ क्यों बैठते हैं बहुत सी मरतबा। तो बोले मैं ये समझना चाहता हूँ कि लोग कैसे डीलिंग करते हैं, बाज़ार में लेन देन कैसी होती है, ख़रीद फरोख्त कैसे होता है, तो ये मैं देखना चाहता हूँ। तो ये देख के फिर वो उसको समझ के फिर उसके हिसाब से मसाइल वगैरह बयान फरमाते। तो ये हज़रत जो है ना, तो फरमाया कि बिलिसानी कौमी के अंदर ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। और अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ये सब क्यों करते हैं, लियुबय्यिना लहुम, ताकि उन लोगों पर जो है ना अहकाम और तालीमात को खोल कर अल्लाह तबारक व तआला बयान कर दें, खोल कर बयान करें, लियुबय्यिना लहुम। अच्छा, आगे जो है ना इसकी तफसीर में उलमा ने ये बात लिखी है कि आज दुनिया के अंदर कुरान के बारे में कोई ये नहीं कह सकता कि भाई कुरान हम तक नहीं पहुंचा या कुरान जो है ना हम उसके पैगाम को नहीं समझ सके। उसकी वजह यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हर ज़बान में उसका तर्जमा जो है ना यानी मौजूद है, और ऐसी चीज़ है ये तर्जमा कि ज़ाहिर है तर्जमा वो उसकी असल तो नहीं हो सकती, हकीकत तो नहीं बन सकता, लेकिन एक उससे क्लोज हो सकता है तर्जमा जितना असल चीज़ से। इसी वजह से अगर कोई अरबी सीख के वो करे तो आप देखें, और मुसलमान होने की हैसियत से आपको हज वगैरह पे जाना और फिर आगे की जो मराहिल हैं सब अरबी में ही है, अरबी ज़बान में। हज वगैरह पे जब जाते हैं आपको वहाँ भी अरबी ज़बान की ज़रूरत पड़ती है, और फिर उसके बाद जैसे ही
खैर इस दुनिया से जाने के बाद तो ऑटोमेटिक आप सीख ही लेते हैं, वहाँ तो चॉइस ही नहीं है, सबको अरबी बोलनी है किसी भी ज़बान का हो। जैसे कब्र में जो है मामला वहाँ से अरबी में शुरू हो जाता है पूरा, और फिर हिसाब किताब आखिरत का पूरी जन्नत में सब यानी पूरी ज़बान सबकी अरबी। तो ये जो है अल्लाह तआला फरमाते हैं के लिए बैन लहुम, ताकि उनको खोल कर हम समझा दें। फयुदिल्लाहु मन यशा व यहदी मन यशा, फिर अल्लाह ही जिसको चाहते हैं गुमराह करते हैं और जिसको चाहते हैं राह दिखाते हैं। ये अल्लाह तबारक व तआला किसी को गुमराह करते हैं, किसी को राह दिखाते हैं, ये बारहा ये बात आ चुकी है कि अल्लाह तबारक व तआला जो है ना अपनी ज़ात में फ़ैसला नहीं फरमाते, आदमी के ऊपर छोड़ दिया जाता है, वो जो असबाब इख्तियार करेगा उसके हिसाब से अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए फ़ैसला फरमाते हैं। वह हुवल अज़ीज़ुल हकीम। अब आप देखें यहाँ ये आयत को अल्लाह ने दो सिफ़ात के साथ ख़त्म फरमाया, अल अज़ीज़ और अल हकीम। अल अज़ीज़ का क्या मतलब है कि अल्लाह तबारक व तआला अगर चाहें तो सबको हिदायत दे दें, सबको हिदायत दे दें, अल्लाह को कोई रोक नहीं सकता। उसके फौरन बाद फरमाया कि अल हकीम, अल्लाह तबारक व तआला हिकमत वाले हैं, अल्लाह तबारक व तआला ऐसा नहीं करते, अल्लाह उसी को हिदायत देते हैं जो हिदायत पर आए या हिदायत के असबाब इख्तियार करें, ये अल्लाह का कानून है। इसलिए फरमाया कि वहुवल अज़ीज़ुल हकीम। आगे जो है ना इस बात को समझाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र फरमाया, फरमाया वलक़द अरसलना मूसा बि आयातिना अन अख्रिज क़ौमका मिन ज़ुलुमाति इलन नूर, और बिलयक़ीन हमने अपनी निशानियों के साथ भेजा, किसको, मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा कि अपनी कौम को निकाल लाओ तारीकियों से रोशनी की तरफ। अब यहाँ देखें अल्लाह ने फरमाया कि कुरान को क्यों नाजिल किया हमने, लोगों को तारीकी से रोशनी की तरफ लाएँ। तो फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम को भी हमने इसीलिए भेजा था कि मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को तारीकियों से रोशनी की तरफ लाएँ। ये अल्लाह तबारक व तआला मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया बार बार लाते हैं, आपको लगेगा कि भाई ये इतनी ज़्यादा क्यों मरतबा आता है, हालांकि ये मक्की ज़िंदगी है, मक्की सूरत है, मक्की सूरत में भी मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा है। मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा अगर मदनी ज़िंदगी में होता जहाँ से जूश के साथ ताल्लुक़ है तो वो बात ज़्यादा समझ में आती, लेकिन चूंकि मकसद वही है, अम्बिया अलैहिस्सलाम को एक ही मकसद देकर भेजा जाता है, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर बयान फरमाया। और फरमाया कि वज़क्किर हुम बिअय्यामिल्लाह, और इन्हें अल्लाह के मामलात याद दिलाओ, और इन्हें अल्लाह के मामलात याद दिलाओ। यहाँ वो बात थी जिस पे हम रुके थे, अय्यामिल्लाह। अय्यामिल्लाह किसको कहा जाता है, अय्यामिल्लाह के माने आते हैं दिन, अय्याम ये यौम की जमा है। यहाँ दिन बोल के क्या चीज़ मुराद ली गई है, यानी दिन में जो काम होते हैं अय्यामिल्लाह। एक बात याद रखें कि जैसे कुरान में एक और चीज़ आती है कि अगर आप अल्लाह को समझना चाहते हैं या कुरान को समझना चाहते हैं या कोई नसीहत हासिल करना चाहता है तो देर उसके कई शक्लें बयान की गई हैं, उसमें एक है अय्यामिल्लाह और एक है आला इल्ला। आला इल्ला का मतलब है कि अल्लाह की जो नेमतें हैं इंसान उसको याद करे, और अय्यामिल्लाह जो है अय्यामिल्लाह के अंदर ये होता है कि ये भी नेमतों से ताल्लुक़ रखता है, लेकिन इसमें दो चीज़ें आती हैं, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इंसान पर कोई बड़ी बड़ी नेमतें हुई हों या किसी कौम पर बड़ी बड़ी नेमतें हुई हों उनको याद करे, या किसी कौम पर कोई बड़ी तकलीफ़ बड़ी मुसीबत कहत वगैरह वबा जलजला इस किस्म की कोई मुसीबत आई हो उसको याद करे। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं वज़क्किर हुम बिअय्यामिल्लाह, उनको आप समझाइए उनको याद दिलाइए अय्यामिल्लाह, यानी पिछली कौमों के साथ जो वाक़यात हुए हैं बड़े बड़े वाक़यात आप उनको याद दिलाइए। और ये वाक़यात दोनों तरह के हो सकते हैं, यानी उनकी शुक्रगुजारी के भी और उनकी नाफरमानी के भी, और दोनों शक्लों में अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बहुत बड़ी उसमें नसीहत होती है। इस वजह से उसके जो है ना यौम को अल्लाह की तरफ जिक्र किया, अय्यामिल्लाह अल्लाह के दिन, अल्लाह के दिन सारे दिन अल्लाह के हैं लेकिन ख़ास दिन जो हैं उन दिनों के अंदर जिन पर मुसीबत आई उन दिनों पर जिन पर नेमत आई। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि वज़क्किर हुम बिअय्यामिल्लाह, और इन फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिकुल्लि सब्बारिन शकूर, बेशक इनमें बड़ी बड़ी निशानियाँ हैं हर बड़े साबिर और बड़े शाकिर के लिए, बड़े साबिर और बड़े शाकिर के लिए। ये आगे जो इंशाल्लाह इसी पे बात आ रही है तो फिर वहाँ पे बात करेंगे दो तीन आयतों के बाद। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़िया जिक्र फरमाया, वइज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही इज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ अंजाकुम मिन आलि फ़िरऔना यसूमूनकुम सूअल अज़ाब वयुदब्बिहूना अबनाकुम वयस्तहयूना निसाअकुम वफ़ी ज़ालिकुम बलाउन मिन रब्बिकुम अज़ीम। और वो वक़्त भी काबिल ज़िक्र है जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम वालों से कहा कि अल्लाह का इनाम अपने ऊपर याद करो, जबकि इसने तुमको फ़िरऔन वालों से निजात दी जो तुम्हें सख्त तकलीफ़ पहुँचाते थे और तुम्हारे बेटों को हलाक कर डालते थे और तुम्हारी औरतों को ज़िंदा रखते थे, और इसमें तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से बड़ी आजमाइश थी। अब ये मज़मून तो अल्लाह तबारक व तआला ने इससे पहले भी बारह बयान फरमाया, उसमें पहले पारे में भी नवें पारे में भी, फिर आपको जो है यहाँ भी अल्लाह तबारक व तआला उसका ज़िक्र फरमाते हैं
कि फिरौन ने क्या किया था, फिरौन की जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़बानी एक पेशन गोई अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाई थी कि एक इस कौम के अंदर एक बच्चा पैदा होगा जिसके हाथ पर इस बड़ी कौम की बड़ी सल्तनत की तबाही होगी। ये होते होते शुदा जो है ना फिरौन तक भी बात पहुंच गई थी, उसको ये मालूम था कि भाई एक कोई पैदा होगा। और बाद रिवायतों में ये भी आता है कि फिरौन ने ख्वाब देखा था और ख्वाब की जो उसने जो जोतिषी वगैरह होते हैं उनसे जो ताबीर उसने पूछी तो उन लोगों ने ताबीर ये दी कि भाई एक बच्चा पैदा होगा जो तुम्हारी हुकूमत का खात्मा कर देगा। तो अब उसको फिक्र हो गई कि नहीं ये तो होना नहीं चाहिए, तो उस चक्कर में उसने सैकड़ों बल्कि हज़ारों लाखों का जो कत्ल करवाया बच्चों का। तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने उसको यहाँ पर जिक्र फरमाया और यह एक ही आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने पूरा जिक्र कर दिया इसका। और फरमाया मूसा अलैहिस्सलाम से अपनी कौम से ये कहिए कि उज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम, अल्लाह की नेमत को याद करो। कौन सी नेमत? इज़ अंजाकुम मिन आले फ़िरऔन, कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने आले फ़िरऔन से तुम्हें निजात दी। ये आले फ़िरऔन क्यों कहा गया? आले फ़िरऔन यानी जितने थे, ये सिर्फ फ़िरऔन खुद ही नहीं करता था, ज़ाहिर है कि उसके कारिंदे उसकी फ़ौज और उसके काम करने वाले ये थे। मिन आले फ़िरऔन यसूमूनकुम सू अल अज़ाब, और जो तुम्हें सख्त तकलीफ़ें पहुँचाते थे, सख्त तकलीफ़ें पहुँचाते। अब ये जो है असल हिस्ट्री शुरू होती है कहाँ से? यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से। जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम मिस्र पहुँचे और आप वहाँ जब सेटल हो गए, उसके बाद आपने अपनी फैमिली को बुला लिया, सारे के सारे वहाँ सेटल हो गए। अब उसके बाद यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बाद वक्त गुजरता गया और फिर ये लम्हा ऐसा है कि ये लोग बाहर से आए थे, मिस्र के खुद रहने वाले नहीं थे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, जैसा कि वाक़ात से हमें पता चलता है कि भाई वो पहुँच गए थे किसी ज़मीन में और वहाँ सेटल हो गए थे। तो उस नतीजे में जब बाहर के ये लोग थे तो जो लोकल जो थे वो किब्ती कहलाते थे, किब्ती, और ये जो सिब्ती इनको कहा जाता था और इनका दूसरा नाम बनी इसराइल। तो ये जो सिब्ती थे उनको बाहर वालों ने जो है ना ये जो लोकल जो लोग थे उन्होंने खूब इनको दबाया कि ये बाहर के हैं और यूँ हैं, इतना किया कि तकरीबन 400 साल का अरसा जो उनका ऐसा गुजरा जिसपे ग़ुलामी और ज़ुल्म सितम बहुत बढ़ गया था। तब जाके मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश होती है। जब मूसा अलैहिस्सलाम पैदा होते हैं और फिर वो इस कौम के नजात दहिंदा के तौर पर आते हैं कि आपने इस कौम को नजात दिलाई। तो ये जो पूरी है तो यसूमूनकुम सू अल अज़ाब के अंदर वो 400 साल हिस्ट्री अल्लाह तबारक व तआला ने बयान कर दी। और उसमें चूंकि इस 400 साल हिस्ट्री में जो दो काम बड़े होते थे उसको अल्लाह ने खास तौर पे जिक्र फरमाया, और वो क्या है? ज़बहून अबनाकुम, कि वो तुम्हारे बेटों को ज़िबा कर डालता था। ये ज़िबा का तर्जमा जो है ना, ज़ाहिर है कि ये ज़िबा से मुराद एक ख़ास अमल है कि भाई गले पर छुरी रख के किसी को जो है ना ख़त्म करना, इसको ज़िबा कहा जाता है। लेकिन एक बात याद रखें, ये उर्दू का मफहूम है, ये उर्दू का मफहूम है, और अरबी के अंदर जो है ना किसी भी तरह कत्ल करने को ज़िबा कहा जाता है, यानी वो आम है। वैसे तो जो है ना इनका सब कुछ होता था, सारे काम इन लोगों ने किए हैं, बच्चों को किस तरह कभी जो है ना फेंक देना और कभी जो उनकी गर्दन बढ़ो देना, कभी जो है ना उनको ज़िबा कर डालना, हर चीज़ उसके अंदर शामिल है। तो लेकिन यहाँ जो है चूँकि ये अरबी का लफ्ज़ है तो उर्दू में अरबी में थोड़ा सा फ़र्क है इसके इस्तेमाल में। युज़बिहून अबनाकुम व यस्तहयून निसाकुम, और अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि तुम्हारी औरतों को ज़िंदा रखता था। अब यहाँ देखें कि यहाँ अल्लाह ने लफ्ज़ क्या इस्तेमाल किया, निसाकुम। निसा किसको कहा जाता है? औरत को कहा जाता है। हालांकि जब अबना का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ था बेटों को तो उसके साथ बनात का लफ्ज़ आना चाहिए था, व यस्तहयून बनातकुम, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने निसाकुम का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया। कुरान की जो है ना ये खूबसूरती है कि जब वो किसी वाक़े की तरफ इशारा करता है तो अल्फाज भी बड़े प्रिसाइजली जो है ना इस्तेमाल किए जाते हैं। तो यहाँ अल्लाह तबारक व तआला निसाकुम के ज़रिए से बताना चाहते हैं कि ये क्या करते थे, औरतों को छोड़ दिया करते थे, यानी अगर ये तुम्हारी बच्चियों को छोड़ देता तो यूँ मतलब नहीं। निसाकुम यानी अल्लाह फरमाते हैं कि इनके छोड़ने का मकसद क्या था, कि भाई ये बड़े होकर हमारे काम आएंगे, ये जब औरत बनेंगी तो ये काम आएंगे हमारे। अभी तो बच्ची है, छोटी है, तो उससे कोई लेना देना नहीं, लेकिन जब आगे चलकर यही हमारी खिदमत करेंगी, हमारे घर के काम काज करेंगी, हमारी जो है ना दूसरे कामों के लिए, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि असल मकसद इनका आगे का था। इस वजह से निसाअकुम का लफ्ज़ यहाँ पे अल्लाह ने इस्तेमाल फरमाया। फरमाया कि वस्तहयून निसाअकुम वफी दालिकुम बलाउन मिन रब्बिकुम अज़ीम, और उसमें तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से बड़ी आजमाइश थी। और जाहिर है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनको खूब आजमाया बनी इसराइल को इसमें, और बड़ा लंबा अरसा था, 400 साल का अरसा बहुत लंबा अरसा होता है। अल्लाह फरमाते हैं कि वइत अदना रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद, और वो वक्त याद करो जब तुम्हारे परवरदिगार ने तुम्हें इत्तला दे दी थी कि अगर शुक्र करोगे तो तुम्हें ज़रूर ज़्यादा दूंगा, और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो बेशक मेरा अज़ाब भी बड़ा सख्त है।
ये जो है ना, वइतअदना रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, ये मालूम होता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा था, उनको ये याद दिलाया था। क्या कहा था? लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, कि अल्लाह का वो वादा याद करो। अल्लाह का वादा है लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, कि अगर तुम मेरी नेमत की शुक्रगुजारी करोगे, उसकी कदर करोगे, तो मैं उसमें ज़रूर इजाफा करूँगा, और अगर तुमने नाशुक्री की तो अल्लाह फरमाते हैं कि मेरा अज़ाब बड़ा सख्त है। यहाँ जो है सबसे, यानी कबल इसके कि हम इसको समझें कि भाई ये शुक्र और नाशुक्री, अल्लाह तबारक व तआला ने जो अंदाज इख्तियार फरमाया, फिर देखें कुरान की खूबसूरती कि भाई कैसे अल्लाह तबारक व तआला बयान फरमाते हैं, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, यानी अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं ज़रूर नेमत में इजाफा करूँगा। अल्लाह ने ज़रूर कहा, ताकीद के साथ ये बात कही है। तो इससे जो मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि अगर इंसान को शुक्र की तौफीक मिल जाए तो ये यकीनी है कि अल्लाह तबारक व तआला उसकी नेमत में इजाफा फरमाएंगे, या अगर कोई नेमत में इजाफा चाहता है तो अल्लाह का शुक्र अदा करे तो अल्लाह तबारक व तआला ज़रूर नेमत में इजाफा फरमाएंगे। ये लाजिम व मलजूम है, ये दोनों एक साथ चल रहे हैं। उसके बाद दूसरी चीज़ देखें, वलन कफर तुम इन आदाबी लशदीद, अल्लाह ने फरमाया कि और अगर तुम मेरी नाशुक्री करोगे तो मेरी पकड़ बड़ी सख्त है, मेरा अजाब बड़ा सख्त है। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि मैं ज़रूर पकड़ूंगा, ज़रूर सजा दूंगा, ये नहीं फरमाया। ताबीर देखें कैसी ताबीर बदल दी, यानी अगर चाहूँगा तो अल्लाह तबारक व तआला से वार्निंग दे रही है यहाँ पे, कि भाई एक वार्निंग है अल्लाह की तरफ से कि भाई अगर तुम नाशुक्री करोगे तो मेरा अजाब बड़ा सख्त है, मेरी पकड़ बड़ी सख्त है अगर मैं पकड़ लूँ। लेकिन हाँ, नेमत का मामला ऐसा है कि तुम शुक्र करोगे तो मैं ज़रूर इजाफा करूँगा, ये वादा है अल्लाह का। अब ये जो है, इसीलिए रिवायतों में आता है कि चार चीज़ें बयान की जाती हैं, चार में से एक ये है कि जिसको शुक्र की तौफीक मिल जाए उसकी नेमत में इजाफा ज़रूरी है, ये अल्लाह का वादा है, नेमत में इजाफा ज़रूरी। और अल्लाह दूसरे अल्फाज में उसको यूँ ताबीर कर सकते हैं कि अल्लाह किसी को नेमत में इजाफा करना चाहते हैं तो उसको शुक्र की तौफीक दे देते हैं, उसको शुक्र की तौफीक मिल जाती है। और फरमाया कि जिसको इस्तग़फ़ार की तौफीक मिल जाए अल्लाह तबारक व तआला उसको कबूल करना चाहते हैं, और इसी तरीके से तौबा की तौफीक मिल जाए, यानी अल्लाह ज़रूर, आदमी जो दुआ करता है ना, दुआ, तौबा और इस्तग़फ़ार, और ये चार चीज़ें जिक्र की जाती हैं कि अल्लाह तबारक व तआला किसी की दुआ कबूल करना चाहते हैं, किसी को कुछ देना चाहते हैं उसको दुआ की तौफीक देते हैं। यानी अगर आपको दुआ की तौफीक होती है तो समझें कि अल्लाह कबूल कर रहे हैं, अल्लाह को ये मंजूर है कि आपकी दुआ कबूल करें, इस वजह से आपको दुआ की तौफीक दे रहे हैं अल्लाह। ये तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो है ना, जो चार चीज़ें बयान फरमाई उसमें ये भी है, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम। और शुक्र का मामला जो है, एक बात याद रखें कि शुक्र को हम लोगों ने बहुत सी मरतबा सिर्फ हमारी ज़बानी जमा खर्च तक ही रखा है कि थैंक यू, या अल्लाह शुक्रिया आपका, ये बस ये थैंक यू का जो लफ्ज़ है ना, अल्हम्दुलिल्लाह, यहीं तक बात रुक जाती है। हालांकि शुक्र जो है ना, एक शुक्र होता है जो असली शुक्र जो कहलाता है, वो है आपका प्रैक्टिकल, जिसको कहते हैं आप, या फिजिकली जो शुक्र अदा किया जाता है अल्लाह का, वो कैसे, इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह वगैरह उसकी तफसील उन्होंने बयान फरमाई, फरमाया कि भाई एक शुक्र का सबसे पहला जो जो दर्जा है वो ये कि जो नेमत आपको मिली है, जिसने दी है, उसकी तरफ उसको मंसूब किया जाए। मिसाल के तौर पर दुनिया की सारी चीज़ें कौन देता है? अल्लाह देता है। तो फरमाया कि अल्लाह के अलावा किसी और की तरफ मंसूब ना करें इसको। ये कैसे, क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है, जैसे कि आमतौर पर आपने देखा होगा कि भाई दूसरे कौमों के अंदर ये चीज़ मिलती है कि ये फलाने देवता का है, ये फलाने का दिया हुआ है, ये फलाने का दिया हुआ है, बारिश फलाना देता है, और इसी तरीके से औलाद फलाना देता है, और कभी जो है हमारे अंदर भी है कि भाई ये फलाने जो है दाता का दिया हुआ है, या फलां बुज़ुर्ग के जो है कब्र से ये चीज़ मिली है, इस तरीके से जो चीज़ें हैं। तो फरमाया कि ये सबसे पहली उसमें जो है ना रखना पड़ता है। फरमाया कि शुक्र का पहला दर्जा ये है कि जो नेमत जिसकी तरफ से आई है उसको उसकी तरफ मंसूब किया जाए कि वाकई ये नेमत अल्लाह ही की दी हुई है, और दूसरे ये कि जिस मकसद के लिए वो चीज़ दी गई है उसी मकसद में उसको इस्तेमाल किया जाए, कि जो चीज़ आपको मिली है उसको देने वाले की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना करें, जिसने दिया है आपको उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना करें। अल्लाह ने सारी नेमतें दी हैं तो अब आप इस नेमत को अल्लाह की नाफरमानी में इस्तेमाल ना करें, ये। और उसके बाद तीसरा दर्जा है वो कि उसके बाद उसका शुक्रिया अदा करें कि या अल्लाह आपका शुक्र है कि आपने ये चीज़ अता फरमाई। देखिए वो तीसरे नंबर पे था, तो पहले दो स्टेप जो है ना हम मिस कर जाते हैं। तो इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने उसको तफसील से बयान फरमाया। और दूसरा ये कि शुक्र की एक ऐसी चीज़ है कि इस पर आप जितना बोलें कम है,
शुक्र जो है जितना बोलें कम है, और उतना ही हमारे अंदर जो है ना शुक्र की सिफत कम है, बहुत कम है। उसकी वजह यह है कि बुनियादी तौर पर आदमी क्या देखता है कि भाई मेरे पास जो चीज़ नहीं है उसको देखता है आदमी, जो चीज़ है उस पर फोकस नहीं होती, बल्कि जो चीज़ नहीं है उसको देखता है। और यही मेरा ख्याल है डिप्रेशन की बहुत बड़ी वजूहत में से एक वजह, इतना कुछ अल्लाह ने दिया लेकिन फिर भी नज़र आपकी उस पर जो नहीं है, तो जाहिर है कि आदमी डिप्रेस होगा। और अगर उस अपना नज़रिया बदल ले कि भाई जो अल्लाह ने दिया है उसको देखे आदमी, शुक्र के जो जज्बात पैदा होते हैं, तो ये मुसीबतों से इंसान को छुटकारा मिलता है डिप्रेशन वगैरह की कैफियतों से। कि ये वही है कि जहाँ पे एहसास महरूमी शुरू होता है इंसान को, वो डिप्रेशन में जाना शुरू हो जाता है। ये एहसास महरूमी कई किस्म का हो सकता है, आपस के ताल्लुकात की वजह से भी हो सकता है, औलाद के बिहेवियर की वजह से भी हो सकता है, औलाद की सेहत, औलाद की तालीम, कई चीज़ें ऐसी हो सकती हैं। आदमी सोचता जाएगा सोचता जाएगा, डीप होता जाएगा उसके अंदर, तो इतना डीप हो जाएगा कि वो डिप्रेशन में निकल जाएगा। तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने शुक्र की नेमत हमें ऐसी दी है कि अगर आप शुक्र करते रहें अल्लाह तबारक व तआला का, अल्लाह वैसे ही नेमतों में इजाफा फरमाते हैं। और दूसरा है कि बहुत बड़ी चीज़ ये है कि हमेशा इंसान खुश रहता है, इसके अंदर जो है ना खुश रहने की कैफियत पैदा होती है कि शुक्रगुजारी। और अल्लाह ने जैसे कि फरमाया कि क़लीलुम मिन इबादिय शकूर, बहुत कम लोग हैं जो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। और शुक्र दाऊदी मशहूर है, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का शुक्र जो है, जैसे कि सौम दाऊदी मशहूर है, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की जो है ना रोज़े रखने का स्टाइल अल्लाह को बड़ा पसंद था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम क्या करते थे, एक दिन रोज़ा रखते थे, दूसरे दिन नहीं रखते, फिर तीसरे दिन रोज़ा, चौथे दिन नहीं, एक दिन छोड़ कर रोज़ा रखते थे। तो ये अल्लाह को बहुत पसंद था ये इस तरह रोज़े रखना। उसकी वजह क्या है, उसकी वजह यह है कि आपके नफ्स को जो है ना किसी किस्म की आदत नहीं होती। क्या होता है कि अगर आप मुसलसल रोज़े रखते रहें तो आपका नफ्स उसका आदी हो जाएगा, फिर उसके बाद थोड़े दिन के बाद वो नॉर्मल हो जाएगा। और अगर आप रोज़े नहीं रखते तो जाहिर है वो तो खैर ही है, लेकिन रोज़े रखने से भी एक वक्त के बाद आदी हो जाता है इंसान। तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम क्या करते थे, रोज़े रखते थे फिर नहीं रखते थे, रोज़ा रखते फिर नहीं, इस तरीके से जो है ना उसको कंट्रोल में रखते थे। और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की इबादत का भी बड़ा अजीब अंदाज था कि ये जो है ना शुरू में वन थर्ड ऑफ द नाइट सोते थे, फिर जो है ना अल्लाह की बात करते थे, फिर सोते थे, फिर अल्लाह की बात करते थे। यानी वही कि आदत ना पड़ जाए नफ्स को कि भाई सो रहा है मज़े ले रहा है, क्या अजीब अंदाज था। तो मैं बात कर रहा था हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की शुक्र की, उनके मुतालिक हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के मुतालिक आता है कि अल्लाह का शुक्र अदा करते थे चीज़ों पर, नेमतों पर। शुक्र अदा करने के बाद फिर कहा करते थे कि या अल्लाह आपका शुक्र है कि आपने शुक्र करने की तौफीक दी। देखें आप, यानी उस पर भी शुक्र अदा करते थे कि अल्लाह आपने नेमतें तो दी, उसके बाद मैंने शुक्र भी अदा किया, लेकिन ये शुक्र की तौफीक भी तो आप ही नहीं दी, इस पर भी शुक्र। तो आप अंदाज़ा लगाइए कैसे डीप जो है उनकी थिंकिंग थी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की। तो ये जो बहुत उसमें शुमार किए जाते, बड़े शाकिर बड़े साबिर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि भाई देखो, अगर तुम शुक्र करोगे तो ज़रूर मैं इजाफा करूँगा। और इसके मुताल्लिक जो है ना उलमा ने ये बात लिखी है कि भाई इंसान को अल्लाह से जो नेमत लेनी हो या जिस नेमत में इजाफा करवाना हो, उस नेमत का कसरत से शुक्र करे, जिक्र करे, अल्लाह के सामने शुक्र करता रहे, अल्लाह का शुक्र है ज़बान से भी कहे और उसके बाद उसके हिसाब से भी आप ये करें। तो इसी वजह से हमने देखा कि भाई या आप फिज़िकली यानी जो अल्लाह ने जो नेमत जिस मकसद के लिए दी है, उस मकसद में अगर आप उसको इस्तेमाल करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उसमें इजाफा फरमाते हैं। अब ये सदका खैराती को ले लें आप, दूसरी चीज़ों को मैं अगर बयान करूँगा तो शायद जल्दी बात समझ में नहीं आएगी, लेकिन ये कि सदका खैरात वगैरह ये जो इंसान करता है, आप देखिए क्या होता है कि अल्लाह की नेमत है, अल्लाह ने आपको दी है और अल्लाह तबारक व तआला ने जिस मकसद के लिए दी है, फरमाया कि वफ़ी अमवालिहिम हक़ुल लिस्साइल वल महरूम, जो ज़रूरतमंद है यानी ज़कात के अलावा भी आपके उसमें मददात अल्लाह ने रखे हैं, जब इंसान उसमें खर्च करता है तो अल्लाह तबारक व तआला क्या करते हैं, अल्लाह उसमें इजाफा फरमाते हैं, उसके पैसे में इजाफा होता है। और ऐसा इजाफा होता है कि बहुत सी मरतबा इंसान महसूस कर लेता है, बहुत सी मरतबा तो इंसान महसूस करता है, बहुत सी मरतबा इंसान महसूस नहीं कर पाता। तो ये दोनों तरह से अल्लाह तबारक व तआला देते हैं, लेकिन अल्लाह का वादा ये है कि शुक्र अगर तुम करोगे तो मैं दुनिया ही में तुम्हें दूंगा, दुनिया ही में अल्लाह तबारक व तआला उसका बदला देंगे। शुक्रगुजारी जो एक ऐसी नेमत है कि अल्लाह तबारक व तआला उसका बदला दुनिया ही के अंदर देते हैं। और आगे क्या फरमा, बोले इन कफर तुम इन आदाब शदीद, और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो मेरा आदाब बड़ा सख्त है, मेरी पकड़ बड़ी सख्त है। अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पे सिर्फ धमकी दी है, यानी मतलब है कि वादा नहीं है अल्लाह का। अल्लाह ने कहा कि ये पकड़ में अगर आ गए तुम, अगर मैंने पकड़ लिया तो मेरी पकड़ बड़ी सख्त है ये। और
दूसरा ये कि नाशुक्री का भी यही मामला है, जो इंसान नाशुक्री करे या जो कौम नाशुक्री करे अल्लाह तबारक व तआला उसको भी दुनिया में दिखा देते हैं, दुनिया के अंदर चखा देते हैं, जैसे कौम सबा का वहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने जिक्र फरमाया, और इसी तरीके से सूरह नहल के आखिर में अल्लाह तबारक व तआला ने जिक्र फरमाया कि पूरी बस्ती का जिक्र फरमाया कि भाई कैसे अल्लाह तबारक व तआला ने उनको अमन में रखा था और हर तरह की फरावानी अता फरमाई थी, खूब मेवे वगैरह हर चीज़ अल्लाह ने। लेकिन उसके बाद थोड़े उनको ये हुआ, जैसे बनी इसराइल का मामला है, मन व सलवा खाते खाते उन लोगों ने कहा कि भाई कोई ज़रा चटनी मसाले मिर्च होने चाहिए, ये कब तक खाएंगे ये। तो इसी तरह इस कौम ने भी ये कहा, जब सब चीज़ उनके करीब हो गई अल्लाह तबारक व तआला ने हत्ता के ऐसे कर दिया था कि उनको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, यानी उन्हीं के शहर में हर चीज़ मौजूद थी। तो उस वक्त उन्होंने ये कहा था अल्लाह में से, अल्लाह ये क्या था, हम अपने ही शहर में पड़े हुए हैं, ज़रा कुछ दूर जाते, ज़रा कुछ ट्रैवलिंग करते, ज़रा दूर जग बस्तियों में जाते और फिर वहाँ से कुछ हम मेहनत करते, कुछ मिलता। क्योंकि ऐसे आता है रिवायतों के अंदर कि बिल्कुल यानी सड़क के किनारे जो है ना दरख्त होते थे, उन दरख्तों पर सारे फल लगे हुए और बिल्कुल बीच में हर जगह नहरें अल्लाह तबारक व तआला ने कर दी थी, आपको कुछ नहीं करना था, हर चीज़ मौजूद थी उस शहर में। लेकिन चूँकि ज़्यादा दिन के बाद इंसान को होता है कि भाई एहसास ख़त्म हो जाता है, नेमत का एहसास ख़त्म हो जाता है, नाशुक्री पर आ जाता है इंसान। और इसी वजह से ये भी अल्लाह तबारक व तआला का निज़ाम है कि कभी अल्लाह तबारक व तआला हल्का सा इंसान को जो है ना हिलाते हैं, और उसके तरीक़े हैं अल्लाह तबारक व तआला के तरीक़े हैं कि भाई किस में हिलाया जाए। सब चीज़ें दे दी, कभी कोई एक नेमत ले दी उससे, कभी एक कोई एक नेमत ले दी। और बहुत सी मरतबा तो ये होता है कि भाई आपके पास बज़ाहिर सब कुछ होता है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला सुकून की नेमत अगर उससे छीन ले, आप सामने वाला देख के उसके ऊपर आल टपका रहा है अपनी कि भाई इसके पास देखो क्या क्या है, लेकिन अगर सुकून जैसी नेमत अगर उसके पास नहीं है तो आपको अंदाज़ा नहीं है कि वो सुखी रूखी में जो अल्लाह तबारक व तआला ने जो सुकून रखा है। तो ये जो शुक्र जितना इंसान अल्लाह का करेगा, चाहे वो किसी भी लेवल पे हो इंसान, और शुक्र के जज्बात इसी तरह पैदा होते हैं कि अपने से कमतर को देखे, अपने से नीचे वाले को देखे, तो इससे शुक्र के जज्बात पैदा होते हैं और फिर अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों का एहसास होता है। यहाँ पर तो जैसे हम देखते हैं कि किसी कुछ नहीं तो नहीं, अगर आदमी सेहत के हवाले से देख ले, सेहत के हवाले से देख ले कि भाई अल्लाह की कितनी नेमतें हम इस्तेमाल करते हैं रोज़ाना, कितनी नेमतें इस्तेमाल करते हैं, और ये अंदाज़ा नहीं होता जब तक कि आपको ख़ुद कोई तकलीफ़ ना पहुंच जाए। कहीं थोड़ा सा मसल पुल हो जाए तो पूरी बॉडी इंसान की पैदल हो जाती है कि भाई अब उठ नहीं सकते आप, मामूली सा मसल पुल हो गया है। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने कैसे कैसे निज़ाम इंसान के अंदर रखे हैं, ये मसल्स का निज़ाम, ये आसाब का निज़ाम, और ये रगों का निज़ाम, खून का निज़ाम, और अंदर जो चीज़ें काम कर रही हैं पेट के अंदर, और ये शदीद किस्म की जो है ना एसिड्स वगैरह भरी हुई हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला उसको जो है ना अपने निज़ाम के तहत चलाते हैं सारा। ज़रा सी गड़बड़ हो जाए तो इंसान कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है। ये जब हम खाना खाते हैं तो खाना किधर जाता है, पानी किधर जाता है, हवा किधर से आती है, एक अजीब अल्लाह का निज़ाम। इस पर गौर करें इंसान कि अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी कॉम्प्लिकेटेड मशीन बनाई है और उसके बावजूद ये काम करती है। तो जब इसमें कोई ख़राबी पैदा होती है, जब हमको एहसास होता है कि ये भी नेमत है। लेकिन कभी कभी होता है कि नाखून निकालता है आदमी, ज़रा डीप निकल जाए नाखून, तो उसको देखें 4-5 दिन तक उसको एहसास होता रहता है कि भाई ज़रा ये हाथ ना लगे, कहीं चीज़ ना लग जाए। अगर कभी आपने कोई गर्म चीज़ पकड़ ली, यानी थोड़ा सा, बस ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा जल जाए तो उसका भी एहसास होता रहता है। कभी गर्म चाय पी ली तो 3-4 दिन तक आपकी ज़बान पर जो है उसका एहसास होता है। जब आदमी को एहसास होता है छोटी छोटी चीज़ों का, ये हम रात दिन इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि भाई तुम शुक्र करते रहो। और आगे अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम की ज़बानी ये बात बयान फरमाई, वक़ाला मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे अपनी कौम से ये कहा, इन तकफुर वअंतुम वमन फिल अर्दि जमीअ फ़इन्नल्लाहा लगनीय्युन हमीद। और मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर तुम और हुए ज़मीन के सारे लोग भी नाशुक्री करें तो अल्लाह बिल्कुल बेहतियाज है, सतूदा सिफात है। अब यह बात याद रखें कि ये जो अल्लाह तबारक व तआला ने बात बयान फरमाई है मूसा अलैहिस्सलाम की ज़बानी, ये कहीं ऐसा ना हो कि लोग जो है ना अल्लाह तबारक व तआला को दुनिया की किसी बादशाह की तरह समझ लें। अल्लाह तबारक व तआला बेनियाज है, अल्लाह को किसी की ज़रूरत नहीं है, ये बार बार अल्लाह तबारक व तआला बयान फरमाते हैं। ये क्यों? इस वजह से दुनिया के अंदर अगर आपकी ताईद ना हो तो आप हुकूमत नहीं कर सकते। लोग आपकी ताईद में ना हो, आवाम आपके फेवर में ना हो, तो आप ज़्यादा दिन हुकूमत नहीं कर सकते। और दूसरा ये कि लोग उसकी तारीफ़ करेंगे तो उसकी हुकूमत की मजबूती की निशानी होगी और ये सारी चीज़ें होंगी। अल्लाह तबारक व तआला ने ये बात जो बयान फरमाई है, फरमाया कि इन तकफुरु अंतुम वमन फिल अर्दी जमीअन, कैसा लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया, फरमाया कि तुम और जो कोई भी ज़मीन के अंदर है तमाम के तमाम,
अब ये आयत है, उसके बाद वो हदीस हमारे जहन में होनी चाहिए जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी अजीब बात बयान फरमाई है। वो हदीस कुदसी है, उसका मफहूम जो बयान किया जाता है वो उसका मफहूम ये है कि अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ने ये बात बयान फरमाई है। क्या बात बयान फरमाई है कि फरमाए कि तुम सारे इंसान, सारे जिन्नात जो अब तक पैदा हुए, जो आइंदा पैदा होने वाले हैं, जितने लोग हैं, सब के सब मिलकर बैक वक्त अल्लाह की नाफरमानी पे उतर आएँ, यानी अल्लाह की नाफरमानी करें, तो अल्लाह तबारक व तआला की इज्जत और जलाल में ज़र्रा बराबर, रत्ती बराबर फ़र्क नहीं आएगा। और उसके बरक्स अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी हदीस में ये भी बयान फरमाया, और इसी के साथ सारे जिन्नात, सारे इंसान जितने मर चुके हैं, जितने आने वाले हैं, जितने पैदा हो चुके हैं, जितने पैदा नहीं हुए भी, सारे के सारे क़यामत तक आने वाले इंसान मिल के एक जगह जमा हो और अल्लाह तबारक व तआला की ज़र्रा बराबर नाफरमानी ना करें, क़यामत तक के लिए लम्हा पर भी नाफरमानी ना करें, तो अल्लाह तबारक व तआला की जो इज़्ज़त है, अल्लाह की जो जलाल है, अल्लाह तबारक व तआला का जो मकाम है, उसमें कोई रत्ती बराबर फ़र्क नहीं आता। यानी अल्लाह तबारक व तआला बेपरवाह इन चीज़ों से। इसीलिए जो है ना, यहाँ पे आप देखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने सिफात क्या इस्तेमाल फरमाई, अंतुम वमन फिल अर्दी जमीया। तो इससे जो है ना, एक बात याद रखें, हमें ये बात बताई गई है कि ये जो हम इबादत करते हैं, जो हम इताअत करते हैं, जो सीधे रास्ते पर हम बाकी रहते हैं, इससे फ़ायदा किसको है? फरमाया अल्लाह को कोई फ़ायदा नहीं है। कि बाद मरतब आपने सुना होगा कि ये इस तरह के जुमले जो है ना ज़बानों पर आ जाते हैं लोगों की, कि भाई ठीक है कर लेंगे। और बाद मरतब हमारा एटीट्यूड ऐसे होता है कि जो ये बताता है कि हम बहुत एहसान कर रहे हैं अल्लाह पर, कि ये भी करें, ये भी करें, ये भी करें, बहुत हो गया भाई। यानी हमारा एटीट्यूड ये होता है, हालांकि अल्लाह को कुछ मिलना नहीं है, सब आप ही के लिए। अल्लाह तबारक व तआला ने ये हमारे ही लिए चीज़ें रखी हुई हैं, अगर हम करेंगे तो हमारा फ़ायदा है और अगर नहीं करेंगे तो आपका नुकसान है। अल्लाह तबारक व तआला ने बता दिए, दोनों रास्ते आपके सामने रख दिए। तो ये जो कॉन्सेप्ट है उसको अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पे बयान फरमाया, अंतुम मोमिन फिल अर्दी जमीया। क्योंकि जैसे दुनिया के अंदर हम देखते हैं ना कि भाई अगर आप टैक्स पे करते हैं तो हुकूमत को फ़ायदा होता है, तो कोई लोग ऐसे ही नहीं समझ लें कि हम नमाज़ पढ़ेंगे तो अल्लाह को कुछ मिलता होगा या अल्लाह का कोई फ़ायदा है, या हम अगर कोई गरीब की मदद करते हैं तो अल्लाह को कुछ मिलता होगा। नहीं, सिर्फ आप ही के लिए, आपके फ़ायदे के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने ये चीज़ें रखी है। इसीलिए अल्लाह ने जो है ना अपनी जो सिफात यहाँ बयान फरमाई, फ़इन्ना अल्लाह लगनीयुन हमीद, कि अल्लाह तबारक व तआला गनी है। गनी का मतलब ये है कि उसको किसी की हाजत नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला को किसी की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह किसी पर डिपेंडेंट नहीं है। हमीद है, और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात खुद काबिल सिफात है, काबिल तारीफ़ है। काबिल तारीफ़ होने का मतलब क्या है कि लोगों की तारीफ़ की वजह से उसमें खूबी नहीं पैदा हो रही है, बल्कि वो है ही खूबी के लायक। आप खूबी उसकी बयान करें ना करें, अगर करते हैं तो आपका फ़ायदा, नहीं करते हैं तो आपका नुकसान। ये हमीद का मतलब। आगे अल्लाह तबारक व तआला ने जो है ना मिसाल दिए और फरमाया कि भाई देखो, बहुत से लोग इससे पहले गुजरे हैं, बहुत सी कौमें गुजरी हैं, उनके साथ हमने जो मामला किया। अलम यातिकुम नबउल लदीन मिन क़ब्लिकुम क़ौमी नूहिन व आदिन व थमूद। अल्लाह फरमाते हैं, क्या तुम्हें उन लोगों की खबर नहीं पहुँची है जो तुमसे क़ब्ल गुजर चुके हैं, यानी कौम नूह और आद और थमूद। वल लदीन मिन बादिहिम, और जो लोग उनके बाद हुए हैं। ला यालमुहुम इल्लल्लाह, उन्हें और कोई नहीं जानता बजुज अल्लाह के। यानी अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि इतनी कौमें गुजरी हैं कि अल्लाह के अलावा किसी को इल्म नहीं, उनका हकीकी इल्म तो अल्लाह को ही है कि भाई कितनी कौमें गुजरी, कैसी कौमों के पास तबाही आई, हलाकत आई, अल्लाह ही जानते हैं इसे। ला यालमुहुम इल्लल्लाह, यानी मोटा मोटा इल्म तो इंसानों को हो सकता है कि भाई ये कौम गुजरी, ये कौम गुजरी, ये कौम गुजरी, लेकिन हकीकी इल्म, तफसील इल्म अल्लाह के अलावा किसी को नहीं है। अल्लाह फरमाते हैं कि हुआ क्या उनके साथ, जाअतहुम रुसुलुहुम बिलबय्यिनात, उनके पास उनके पैगंबर खुले हुए निशान लेकर आए। फरद्दू अयदीहुम फी अफवाहिहिम, मगर उन्होंने अपने हाथ उनके मुंह में दे दिए, मगर उन्होंने अपने हाथ उनके मुंह में दे दिए। वकालू, और उन लोगों ने ये कहा, इन्ना कफरना बिमा उरसिलतुम बिह, कि हम उसके मुनकिर हैं जिसको तुम लेकर भेजे गए हो, तुमको तुम जो देकर भेजे गए हो। व इन्ना लफी शक मिम्मा तदऊना इलैहि मुरीब, और जिस अम्र की तुम, जिसकी तरफ तुम हमें बुला रहे हो, उसकी तरफ से हम बड़े शुबे में पड़े हुए। यहाँ ये क्या है, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ये जो कौमें गुजरी हैं, इन कौमों को अल्लाह तबारक व तआला ने बिल्कुल एक आदमी की तरह इस्तेमाल किया, एक कौम की तरह। और इसी तरह से अल्लाह ने रसूल भी भेजे, बहुत से रसूल भेजे हैं, उनको भी अल्लाह ने एक रसूल की तरह यहाँ पर शुमार किया। फरमाए कि बहुत सी कौमें थीं, वो ऐसी थीं कि उनके पास हमने रसूल भेजे, और जब रसूल भेजे तो अल्लाह फरमाते हैं हमने रसूल कैसे भेजे, बिल बय्यिनात, खुली निशानियां देकर भेजी, कि इंसान को इनकार की गुंजाइश न रहे, ऐसी निशानियां देकर हमने भेजी। तो अब उन लोगों ने क्या सलूक किया कौमों ने अपने नबी के साथ, अल्लाह उसको बयान फरमाते, फरद्दू अयदीहुम फी अफवाहिहिम, उन लोगों ने अपने हाथ जो है ना उनके मुँह पर रख दिए।
अब यहाँ पे मुफस्सरीन ने दोनों बातें बयान फरमाई है, एक तो ये कि हाथ मुंह पे रख देने का मतलब क्या है, एकदम इंसान जो है ना हैरत और इस्तेजाब में पड़ जाए या ताज्जुब में आ जाए, ऐसे एकदम जो अपने मुंह पे हाथ रख दे हैरत के साथ, और यानी उनको क्या ताज्जुब हो रहा है, अरे ये रसूल है, ये नबी है, ये कैसे, यानी ये तो हमारी तरह खाते हैं पीते हैं चलते फिरते हैं, ये कैसे नबी हो गए, एकदम उनको ताज्जुब हो रहा है, हैरत हो रही है। ये एक तो ये, और फरदु अईदियहुम फी अफवाहिम का एक मफहूम ये बयान फरमाया गया, मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इसका मतलब ये है कि वो लोग अपने हाथ उनके मुंह पे रख देते, भाई आगे मत बोलो, बस बस बस, बहुत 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 सुना दी तुमने, ऐसे होता कि नबियों के मुंह पर हाथ रख दिए, आगे मत सुनो। ये फरदु अईदियहुम फी अफवाहिम, और उसके बाद कहा कि भाई तुम जो कुछ कह रहे हो, इन्ना कफरना बिमा अरसल तुम भी, हम तो उसके मुनकिर हैं जो तुम लेकर आए, हम जो है ना तुम जिसके साथ तुम भेजे गए हम उसका इनकार करते हैं, हमें सुनाने की जरूरत नहीं है, हम नहीं मानने वाले, और वह इन्ना लफी शक मिम्मा तदउना इलैहि मुरीब, और जिस अम्र की तरफ तुम हमें बुला रहे हो उसकी तरफ से हम शुबे में हैं, जो कि हमको तरद्दुद में डाले हुए हैं। यानी मतलब ये है कि तुम जिस तौहीद की तरफ बुला रहे हो, जिस अकीदे की तरफ बुला रहे हो, जिस कानून की तरफ तुम हमें दावत दे रहे हो, वो हमें समझ में नहीं आ रहा, इसलिए जो ना हमको शक है शुबा है, पता नहीं ये बात सही है नहीं है, और तुम कहाँ से उठ के आ गए, तुमको किसने नबी बना दिया, तुम कल तक हमारे साथ ही रहते थे और आज आज सुबह उठ के कह रहे हो कि तुम नबी हो अल्लाह के, इन्हें उनको जो है ना ये चीज़ें शक में डाली हुई थी। तो अब यहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला ने क्या किया, ये ऐसे क्यों बयान फरमाया, उसकी वजह यह है कि जितनी कौमों की तरफ अंबिया को भेजा गया सब कौमों ने अपने नबियों के साथ यही मामला किया, उसको यहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला ने एक कुल्ली के तौर पर बयान कर दिया कि भाई देखो अलग अलग बयान करने के बजाय सारी कौमों को एक तरफ और सारे अंबिया को एक तरफ रखा, और सब ने यही सलूक किया अपने कौम के अपने नबी के साथ। अल्लाह तबारक तआला फरमाते कालत रुसुलुहुम अफिल्लाहि शक्कुन फातिरिस समावाति वल अर्द, उनके पैगंबर बोले तो क्या तुमको शक अल्लाह के बारे में है कि जो पैदा करने वाला है आसमान और ज़मीन का। इन्हें मतलब ये है कि अल्लाह तबारक तआला ने जब रसूलों को भेजा तो कौम को जब हैरत हुई उस पर, रसूलों को उससे ज़्यादा हैरत हुई, जो नबी आए उनको और ज़्यादा हैरत हुई कि भाई तुम अल्लाह के बारे में शक कर रहे हो, अल्लाह तुमको नहीं समझ में आ रहा है कि वो अल्लाह जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, फातिर अस्समावाति वल अर्द, तो अल्लाह तबारक व तआला का तारुफ कराया और उसके बाद क्या फरमाया, यदउकुम लियगफिर लकुम मिन दुनूबिकुम व युअख्खिरकुम इला अजलिन मुसम्मा, कि वो तुम्हें तौहीद की तरफ बुलाता है ताकि तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दे और तुम्हें एक मुअय्यन मुद्दत तक हयात दे। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि देखो तुमको अल्लाह तबारक व तआला तौहीद की तरफ बुलाते हैं, ये तौहीद की तरफ बुलाने का मकसद क्या है, अल्लाह तुम्हारी भलाई चाहते हैं, अल्लाह चाहते हैं कि तुम कामयाब हो जाओ, अल्लाह चाहते हैं कि तुम आगे चल के नुकसान ना उठाओ, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें तौहीद की तरफ बुलाते हैं। यदउकुम, इसलिए फरमाया कि लियगफिर लकुम मिन दुनूबिकुम, ताकि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे गुनाह माफ़ करे, और ये मिन दुनूबिकुम के अंदर जो है ना तुम्हारे गुनाह माफ़ करे, अब अगर कोई मुसलमान होता है इस्लाम कबूल करता है तो अल्लाह तबारक व तआला ये क्या होगा, इसका मतलब, इसका मतलब ये है कि जो कुछ उसने किया है पिछले उसमें अल्लाह तबारक व तआला हर चीज़ माफ़ फरमा देते हैं। क्यों, अल इस्लाम यहदी मा कान क़ब्लहु, कि इस्लाम से पहले जो भी आदमी करता है इस्लाम लाने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला सारे गुनाह माफ़ फरमा देते हैं, और फरमाया कि वयुअख्खिरकुम इला अजलिन मुसम्मा, और अल्लाह तबारक व तआला एक मुद्दत तक तुम्हें ज़िंदगी दे, और उसके बाद फरमाया क़ालू इन अंतुम इल्ला बशरुन मिथलुना, इस पर वो कहने लगे कि तुम और कुछ भी नहीं बजू जिसके कि हमारे ही जैसे बशर हो। देखें उनका जवाब यही होता था, तो क्या फ़र्क है तुम में हम में, तुम भी इसी तरह खाते पीते हो हम भी खाते हैं, जिस तरह तुम भी सोते हो हम भी सोते हैं, तो फिर फ़र्क क्या है तुम्हारे में और हम में। तो ये जो है ना उन लोगों ने कहा कि भाई तुम्हारे में हमें कोई फ़र्क नहीं है, तुम भी हमारी तरह के एक इंसान हो, ये उन्होंने कहा, कहने लगे कि तुम और कुछ भी नहीं बजू जिसके कि तुम हमारे ही जैसे बशर हो। और एक बात जो है ना, क्योंकि इससे पहले भी आ चुकी है, बारहा ये बात आ चुकी है कि मुशरिक कौमों को ख़ास तौर पे ये चीज़ समझ में नहीं आती थी कि भाई ये नबी कैसे हो गए, यानी अगर ये नबी हैं तो फिर ये इंसान क्यों है, ये उनका एक कॉमन ये मिसअंडरस्टैंडिंग थी। उनका कहना ये था कि भाई अगर नबी हैं तो नबी जो है ना कोई अवतार की शक्ल में होना चाहिए, नबी हो तो कि ऐसी शक्ल में हो कि जिसको खाने पीने की ज़रूरत ना हो, किसी को दुनिया की हाजात ना हो, और ऐसा होना चाहिए नबी। अल्लाह तबारक व तआला बार बार उसका जवाब देते हैं कि भाई नबी हमने भेजा ही इसी तरह तुम में से ताकि वो तुम्हारी ज़रूरियात को समझ सके, तुम्हारी तुम उसको कनेक्ट कर सको, समझ सको कि भाई उसकी ज़रूरियात के साथ वो अल्लाह के हुक्मों को फॉलो करता है। तो ये जो है फरमाया इन अंतुम इल्ला बशरुन मिथलुना तुरीदुना तसदुना अम्मा काना याबुदु आबाउना फातूना बिसुल्तान मुबीन, तुम बस ये चाहते हो कि हमारे बाप दादा जिस चीज़ की इबादत करते आए हैं इससे हमको रोक दो,
فَأْتُونَا بِسُلْطَانِ مُبِينَ سو لاؤ ہمارے پاس کوئی کھلا ہوا معجزہ. اللہ یہ جو یہاں پہ جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا ان کا کامن ایک وہ ہوتا تھا, اللہ نے اس کو یہاں پہ ذکر کیا. اعتراضات میں بہت کامن اعتراض ان کا یہ تھا, ان کو جب کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی اور دلائل سے مغلوب ہو جاتے, دلائل اتنے زیادہ ان کے سامنے آ جاتے تو وہ کیا کہتے تھے, بھائی تمہارا مقصد صرف یہی ہے کہ بھائی ہم ہمارے باپ دادا کی بات سے تم چھڑانا چاہتے, باقی اور کوئی نہیں. بس یہ جب آپ نے کہہ دیا تو اس کے بعد یہ ہے کہ اب آپ مانیں گے نہیں کچھ بھی ہو, کیسی بھی دلیل آپ کے سامنے آ جائے. کیوں؟ آپ نے کہا کہ بھائی ہم پچھلوں کو فالو کرتے آ رہے ہیں, ہمارے باپ دادا کو ہم فالو کرتے آ رہے ہیں, بات ختم. ارے اتنی واضح دلیل تمہارے سامنے موجود ہے, اتنی کھلی نشانی موجود ہے, وہ جو بھی ہوگی. ایک ایسا پردہ ہے کہ جب انسان اپنی عقل پہ ڈال لے تو وہ پھر اس کے بعد جو ہے نا اس کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی. تو یا اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ یہی سب سے زیادہ ان کا اعتراض ہوتا تھا, تُرِیدُونَ أَن تَصُدُّونَا, تم یہ چاہتے ہو کہ ہم کو روک دیں کس سے, اَمَّا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا, جس کے ہمارے باپ دادا عبادت کیا کرتے تھے. فَأْتُونَا بِسُلْطَانِ مُبِين, اور یہ فَأْتُونَا بِسُلْطَانِ مُبِين کا کیا مطلب ہے, یعنی کوئی کھلی بھی نشانی لاؤ. آپ دیکھیں کہ کوئی نبی ایسا نہیں آتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اوپر ایسی نشانیاں دے کر بھیجتے ہیں کہ لوگوں کو یقین ہو جائے واقعی اللہ کا بھیجا ہوا. اتنی نشانیاں اللہ سب کو دیتے ہیں. اب آپ ان نشانیوں میں ان کے اخلاق, ان کے کیریکٹر, ان کا بیہیویئر, ان کا جو ہے رہن سہن, ان کے بات چیت کا انداز, یہ ساری چیزوں کو دیکھ لیں. ایسا ایکسیپشنل ہوتا ہے کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی یہ کوئی خاص چیز ہے, یہ کوئی خاص آدمی ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طریقے سے نبیوں کو بھیجتے ہیں کہ کوئی قوم ایسی نہیں گزری یا کوئی نبی ایسا نہیں آیا کہ جس کے بارے میں آپ یہ کہہ سکیں کہ ان کے پاس کوئی ایسی چیز ہی نہیں ہے کہ ہم مانیں کہ بھئی یہ نبی ہے. یعنی سارے غلط کام بھی کیے جا رہے ہیں پھر کہتے ہیں کہ میں نبی ہوں, یا کبھی کبھار ادھر کر لیا کبھی ادھر کر لیا. فرمایا بالکل نہیں, بچپن سے اللہ تبارک و تعالیٰ پیدائش سے لے کر ان کے بڑے ہونے تک جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی نگرانی فرماتے ہیں. اس نگرانی میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بڑا کرتے ہیں اور اس کے بعد ان کو پیغام دے کے بھیجا جاتا ہے کہ بھائی تم جاؤ قوم کی طرف. تو یہ جو ہے اللہ تبارک نے فرمایا اما کریں آپ فاتون اب سلطان مبین, اور اس کے باوجود دلائل کا مطالبہ کرنا, اللہ فرماتے ہیں کہ یہ نافرمانی ہے اور یہ حماقت ہے. اور آگے جو ہے آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ جو بات بیان فرمائی انشاءاللہ وہ اگلی آیت میں آ رہی ہے. اس کے بعد فرمایا کہ قالت لهم رسلهم ان نحن الا بشر مثلكم, ان سے ان کے پیغمبروں نے کہا کہ بے شک ہم تمہارے ہی جیسے بشر ہیں. ولکن اللہ یمن علی من یشاء من عباده, لیکن اللہ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہے احسان فرما دے. اب یہ پیغمبر ان کو سمجھاتے ہیں, دیکھو بھائی سمجھانے کا کیا طریقہ اختیار کیا ان لوگوں نے. فرمایا کہ بھائی دیکھو پیغمبر ہونا یا رسول ہونا یہ انسانیت کے خلاف نہیں ہے. رسول جو ہے انسانوں ہی میں بھیجے جاتے ہیں, رسول انسانوں ہی میں بھیجے جاتے ہیں یا انسان ہی کو رسول بنایا جاتا ہے. اب یہاں دیکھے قالت لہم رسولهم ان نحن الا بشر مثلکم, تو ان انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو بتایا کہ بھائی جیسے تم ہو ویسے ہی ہم بھی ہیں, ہم میں تم میں کوئی فرق نہیں ہے. تمہاری آنکھیں ہماری آنکھیں, تمہارے کان ہمارے کان, ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہمارا کھانا پینا, جو ضروریات بشری انسان کے ساتھ لگی ہوئی ہیں ہمارے ساتھ بھی لگی ہوئی ہیں. فرمایا قالت لهم رسلهم ان نحن الا بشر مثلكم, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر فضل فرمایا اپنا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ جس پر چاہے اپنا فضل فرما دیں. ہاں انسانوں کی اعلیٰ ترین جو قسم ہے وہ ہے نبی. انسانیت کے بھی درجے ہوتے ہیں نا, جیسے دنیا کے اندر بھی آپ دیکھیں گے بھائی خود انسانوں کے اندر درجے ہیں کہ نہیں. کس اعتبار سے آپ دیکھ لیں کہ بھائی ان کی فزیکلی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اندر درجات رکھے ہیں, ان کے عقل کے لحاظ سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اندر درجات رکھے ہیں. تو اسی طریقے سے اللہ فرماتے ہیں کہ ایک روحانی درجات ہیں ان کے, روحانی اعتبار سے بھی ان کے اندر تفاوت ہوتا ہے. کوئی ایک عام آدمی ہوتا ہے, کوئی ایک اللہ کا ولی ہوتا ہے, کوئی اللہ سے اور زیادہ قریب ہوتا ہے, کوئی ولایت کے درجے پر ہوتا ہے, پھر اس کے بعد اس کا سب سے ہائیسٹ لیول جو ہے وہ نبی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی زبانی یہ کہلوا یمن والا میشا میں عبادی, تو اس میں جو ہے کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے کوئی اونچے درجے کا ہوتا ہے. تو فرمایا کہ انسانوں ہی میں اعلیٰ ترین جو درجہ ہے وہ ہے نبوت کا. اللہ فرمایا کہ وما کان لنا نأتیکم بسلطان الا باذن اللہ, اب ان لوگوں نے دلیل کا مطالبہ کیا تھا بھائی کوئی تو دلیل لے کر آؤ, تو اللہ نے کیا فرمایا اور آپ یہ بتا دیجئے, اور یہ ہمارے بس میں نہیں ہے کہ ہم تمہارے پاس معجزہ بجز بحکم الہی لے آئے. اللہ کا حکم ہوگا تو ہی معجزہ آ سکتا ہے, اگر اللہ کا حکم نہیں ہوگا تو معجزہ نہیں آ سکتا, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت رہی ہے. اور ایک بات یاد رکھیں کہ اللہ نے بارہا اس کا جواب دیا ہے قرآن میں, جب یہ معجزہ مانگتے ہیں
अल्लाह तबारक ने कहा कि भाई आप इन मौजज़ात की इनकी फरमाइशात के पीछे ना जाएं, इनको मानना नहीं है, मानने के लिए मौजज़ा नहीं पूछ रही है। मौजज़ा किस लिए पूछ रही है? ये मौजज़ा इसलिए पूछ रहे हैं कि भाई उसमें कोई रखना निकालें, कोई बात निकालें, कोई मजाक हंसी के लिए उनको जो है ना कोई और मौका हाथ आ जाए, ये है इनका मकसद। और अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर फरमा दिया ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी अंबिया की ज़बानी अल्लाह ने ये बात बता दी, वमा कान लना अन नतियकुम बिसुल्तान इल्ला बिदिल्ला, हमारे इख्तियार की चीज़ नहीं होती। इसी वजह से इससे पहले भी मैंने आपके सामने ये बात समझाई थी कि मौजज़ा होता क्या है। मौजज़ा जो है ये असल अल्लाह का अमल है, होता नबी के हाथ पे, होता नबी के हाथ पे है, लेकिन अमल किसका है? ये अल्लाह का है। तो इस वजह से कंट्रोल नबी के हाथ में नहीं होता, कंट्रोल नबी के हाथ में नहीं होता, कंट्रोल अल्लाह के पास होता है। और जिस वक्त नबी चाहे ये नहीं होता, जिस वक्त अल्लाह चाहे उसी वक्त होता है, जिस वक्त अल्लाह चाहे ये उसी वक्त होता है। अब इस चीज़ को समझना हो तो बहुत सी दूसरी जगहों पे शायद ये चीज़ समझ में ना आए, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम के असा को आप देख लें, मूसा अलैहिस्सलाम की जो लाठी थी उस लाठी का मामला ऐसे ही था। बहुत सी जगहों पर उनके साथ लाठी है लेकिन वो काम नहीं करती, क्यों? उस वक्त अल्लाह का हुक्म नहीं है। और जब अल्लाह का हुक्म होता है तो वही लाठी अजदा बन जाती है, वही लाठी जो पानी को खड़ा कर देती है, वही लाठी है कि उसमें से पत्थर में से पानी निकाल देती है, कि अल्लाह का हुक्म उसके साथ है। तो अल्लाह जिस वक्त चाहते हैं उसी वक्त मौजज़ा काम करता है, तो इसलिए नबी का उस पर अख्तियार नहीं होता। अब नबी को तमन्ना तो होती है कि भाई मेरी कौम मुतालबा कर रही है, फरमाइश कर रही है कि भाई किसी तरह उनको मौजज़ा दिखा दिया जाए ताकि ये ईमान ले आए। अल्लाह फरमाते हैं आप उसकी फिक्र ना करें। अल्लाह तबारक तआला इस तरह तसल्ली देते हैं, फरमाए कि अन्नातियकुम बिसुल्तानिन इल्ला बिदिल्लाह व अलल्लाहि फलयतवक्कलुल मुमिनून, और ईमान वालों को तो चाहिए कि अल्लाह ही पर भरोसा रखें। यानी अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं कि भाई देखिए, एक तो इतना ऊंचे दर्जे पर अल्लाह ने नबी को रखा है, नबी और रसूल को बहुत ऊंचे दर्जे पर रखा है, उसके बावजूद अल्लाह फरमाते हैं कि उनका भी भरोसा अल्लाह पर होता है, उनका भी भरोसा अल्लाह पर होता है। ऐसा नहीं कि उनके अपनी ज़ात पर भरोसा होता है कि हम यहाँ पहुँच गए, ये नहीं, फरमाया कि उनका भी भरोसा अल्लाह पर होता है। वअल्लाहि फलयतवक्कलुल मुमिनून वमा लना अल्ला नतवक्कल अलल्लाहि वक़द हदाना सुबुलना, और हम अल्लाह पर भरोसा कैसे न रखें, ज़रा हाल है कि उसने हमें हमारे रास्ते दिखा दिए। अल्लाह फरमाते हैं कि भाई देखिए, ये अम्बिया जो आए थे उन्होंने यही कहा कि भाई अल्लाह पर क्यों नहीं हम भरोसा करें, क्यों? कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें सीधी राह दिखाई है। वलनस्बिरन्ना अला मा आदैतुमुना, और फरमाया कि जो कुछ तुम हमें तकलीफ़ें पहुँचाते हो, अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया की ज़बानी ये बात कही है कि तुम जो तकलीफ़ें हमें पहुँचाते हो उस पर हम क्या करेंगे? सब्र करेंगे। तुम्हारी तकलीफ़ें जो अपनी जगह, तुम जो करना हो करते रहो, लेकिन हम जो काम हमें देकर भेजा गया वो काम ज़रूर करेंगे, और उस पर जो तकलीफ़ें आएगी हम उसको बर्दाश्त करेंगे। वला नस्बिरन अला मा आदैतुमुना वअलल्लाहि फलयतवक्कलुल मुतवक्किलून, और अल्लाह ही पर भरोसा रखना चाहिए जो भरोसा रखने वालों को। यानी वही दोबारा अल्लाह तबारक व तआला ने इसको रीइंफेसाइज़ किया और बताया कि भाई तुम जो काम करना हो करते रहो, लेकिन हमको जो अल्लाह तबारक व तआला ने जो मिशन दिया है हम वो करेंगे, और इस रास्ते में जो तकलीफ़ें आएंगी उसको हम बर्दाश्त करेंगे। आगे अल्लाह तबारक व तआला में तकरीबन मज़मून वही चल रहा है। यहाँ अगले हफ्ते छुट्टी रहेगी इंशाल्लाह, ईद की खुशी में, ईद तो जुमा को हो जाए, लेकिन ये अगले तो छुट्टी दूसरा और क्या ऑनलाइन, तो ऑनलाइन अगर अच्छा वही जो फ़ोन वालों के लिए है, या ऑनलाइन जो है ना देखना भी चाहे तो जो आजकल स्ट्रीमिंग का